So hello everyone. At this class I'm going to discuss the different types of linear programming problems. Okay, already I have started this chapter 2 days back. I have given the basic concept also, as well as how to draw, how to find the that is maximum minimum values. In the last class I have given the definition of LPP and some terms related to LPP, as well as the mathematical representation of LPP, right? So at this class I'm going to discuss the different types of linear programming problems. LPP means linear programming problems. So mainly there are three types of linear programming problems. Okay, the first one is manufacturing problems. Okay, first one is manufacturing problems, second one is diet problems, and the third one is transportation problem. Okay, so let us discuss first manufacturing problems. So question ko pehle padhna padega theek se. Last class mein jo discuss kiya tha usme kya tha, objective function diya tha, subject to the conditions are also given. ओके, तो मतलब वो रेडीमेड क्वेश्चन है, सिर्फ इक्वेशन और इन इक्वेशंस को देख के ग्राफिकली सॉल्व करना था लास्ट क्लास में जो डिस्कस किया था. बट टुडे आई विल डिस्कस सम वर्ड प्रॉब्लम्स. ठीक है, तो वर्ड प्रॉब्लम्स में मैथमेटिकल रिप्रेजेंटेशन खुद बनाना पड़ता है लीनियर प्रोग्रामिंग का. ओके, सो लीनियर प्रोग्रामिंग का मैथमेटिकल रिप्रेजेंटेशन क्या है, एक बार मैं फिर से लिख देता हूं. मैथमेटिकल रिप्रेजेंटेशन क्या था, मैथमेटिकल रिप्रेजेंटेशन ऑफ लीनियर प्रोग्रामिंग प्रॉब्लम, ऑब्जेक्टिव फंक्शन विच विल डिसाइड और फ्रॉम वेयर वी कैन फाइंड आइदर मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू. सो ऑब्जेक्टिव फंक्शन, वी ऑल नो ऑब्जेक्टिव फंक्शन इज डिनोटेड बाय z, that is z equal to c1x plus c2y. okay, objective function ka meaning kya tha, this is a linear function of two or more variables from where we can determine either maximum or minimum values. Along with the objective function some conditions will be given, that is called subject to the conditions or subject to constraints. Either you can say subject to the conditions or subject to constraints. These are nothing but the linear inequalities. Linear inequalities like a1x plus b1y less than equal to d1, a2x plus b2y less greater than is equal to d2, etc. And x comma y greater than or equal to 0. These two, x comma y greater than or equal to 0, indicates that x and y are always non-negative. Okay, this is the mathematical formation or mathematical representation of an LPP, right? So word problems mein kya rahega, sirf statement diya rahega, question ko theek se padhna hai, samajhna hai. What kind of problem is this one, you have to identify that one also, because there are three models: manufacturing problems, diet problems, transportation problem. Question ko theek se padhne se identify kar sakte ho easily what kind of problem this one there is, whether it is manufacturing problem or diet problem or transportation problem. Okay, so this is the first step. This is the first step. Word problems ke liye first step hai kya, what kind of problem was given, you have to identify that one. And then the second thing is you have to make the formation, that is the mathematical representation of the given question. Okay, ye khud banana padega. But last class mein kya tha, sab kuch diya gaya tha, sirf graphically solve karke solution find out karna tha, right? But now you have to make all these things, and after that as it is only, jo jaise kiya tha क्लास में, लास्ट क्लास में ग्राफिकली सॉल्व करके कॉर्नर पॉइंट्स निकाल के फिर मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू डिटरमाइन करना, वो पार्ट कॉमन है सबके लिए. ठीक है, बट वर्ड प्रॉब्लम्स में ये पार्ट खुद बनाना पड़ेगा, एंड यू हैव टू आइडेंटिफाई व्हाट काइंड ऑफ प्रॉब्लम इज दिस वन, वेदर इट इज मैन्युफैक्चरिंग और डाइट और ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम, राइट? सो मैन्युफैक्चरिंग प्रॉब्लम क्या है, इन दीज प्रॉब्लम्स वी डिटरमाइन द
द नंबर ऑफ यूनिट्स ऑफ डिफरेंट प्रोडक्ट्स मैन्युफैक्चर, कुछ एक चीज मैन्युफैक्चर करने के लिए जो जो प्रोडक्ट चाहिए, सो यू हैव टू डिटरमाइन फर्स्ट ऑल दोज यूनिट्स ऑफ डिफरेंट प्रोडक्ट्स विच शुड बी प्रोड्यूस्ड एंड सोल्ड बाय ए फार्म व्हेन ईच प्रोडक्ट रिक्वायर्स ए फिक्स्ड मैन पावर मशीन आवर एक्सेट्रा लिखा मैं यहाँ पे, मशीन आवर्स के बाद यू कैन से लेबर पावर, ओके लेबर आवर ये सब भी इंक्लूडेड होगा, तो मैं यहाँ पे एक्सेट्रा दे दिया. इन ऑर्डर टू मेक मैक्सिमम प्रॉफिट सो दैट मीन्स फ्रॉम द मैन्युफैक्चरिंग प्रॉब्लम वी कैन डिटरमाइन द मैक्सिमम वैल्यू. यस, बिकॉज ऑब्जेक्टिव फंक्शन मीन्स व्हाट, इट इज लीनियर फंक्शन in two or more variables from where we can find either maximum or minimum value. Last class में जो था उसमें clearly question में mention किया गया था कि determine maximum or minimum value, but word problem में खुद find out कर सकते हो, ऐसा ठीक से पढ़ने से idea मिल जाएगा. You can identify also whether it is manufacturing or any other problem. From manufacturing problem we can determine always the maximum value, right? From manufacturing problem we can determine always maximum value. Okay, so this is all about the manufacturing problems. Next will come diet problems. So in case of diet problems we determine the amount of different kind of nutrients, the amount of different kinds of nutrients which should be included in a diet so as to minimize the cost of the desired diet, the cost of the desired diet such that it contains a certain minimum amount of each nutrients, such that it contains a certain minimum amount of each nutrient. So diet means सबको पता है, ठीक है. So diet problem में क्या होता है, you have to determine the amount of different kinds of nutrients which should be included in a diet. एक proper diet के लिए जो जो nutrients चाहिए वो include करना है, so as to minimize the cost of the desired diet, so that we can minimize the total cost of the desired diet such that it contains a certain minimum amount of each nutrients. वो भी ध्यान रखना पड़ेगा कि वो diet में सब nutrients होना चाहिए, minimum. So that means from the diet problems we can determine only the minimum value. ठीक है, so like this you have to read the question properly so that easily you can identify whether it is manufacturing problem or diet or transportation problem. तो अभी तक जो मैं दो problems के बारे में discuss किया, from the first problem that is from manufacturing problem always we can determine what, maximum value. Whereas from the diet problems we can determine what, minimum value. ठीक है, एक diet के लिए जो जो proper nutrients चाहिए you have to include all those nutrients, minimum amount of nutrients such that the cost of the desired diet, that means minimize the cost of the desired diet. Okay, so from diet problem we can determine minimum value. Okay, the last part is transportation problems. Now from transportation problem we determine the transportation schedule in order to find the cheapest way of transporting a product from factories situated at different locations to different markets. Actually transportation problem mein do kaam karna padta hai hum logo ko, this is same only. In each and every case you have to write the mathematical representation by your own by reading the questions properly. Okay, but transportation problem mein aur ek extra kaam kya hai, usme shortest path banana padta hai, because once again you go through the definition, the meaning of transportation problem, you have to determine the transportation schedule, you have to determine the transportation schedule, kaisa schedule hona chahiye in order to find the cheapest way of transporting a product from a factory situated at different locations to different market. Matlab shortcut, you have to draw a shortcut path. Theek hai,
वही एक्स्ट्रा काम है ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम प्रॉब्लम्स में, ठीक है। आई विल एक्सप्लेन, आई विल एक्सप्लेन वन न्यूमेरिकल ऑल्सो। ओके, सो फ्रॉम ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम देन वट वी कैन फाइंड आउट वेदर मिनिमम वैल्यू और मैक्सिमम वैल्यू। फ्रॉम ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम ऑल्सो वी कैन डिटरमाइन द मिनिमम वैल्यू, वी डिटरमाइन द ट्रांसपोर्टेशन शेड्यूल इन ऑर्डर टू फाइंड द चीपेस्ट वे ऑफ ट्रांसपोर्टिंग, चीपेस्ट वे ऑफ ट्रांसपोर्टिंग ए प्रोडक्ट फ्रॉम प्लांट्स और फैक्ट्रीज सिचुएटेड एट डिफरेंट लोकेशंस टू डिफरेंट मार्केट्स। मतलब ऐसा रास्ता ढूंढना पड़ेगा जो शॉर्टकट हो, मतलब कम टाइम में कम खर्च में जा सकते हैं, क्योंकि एक फैक्ट्री से एक लोकेशन तक या डिफरेंट मार्केट में ये सब मतलब जो भेजना है तो वो शॉर्टकट रास्ता क्या होगा वो आइडेंटिफाई करना है। सो ट्रांसपोर्टेशन में यही एक एक्स्ट्रा काम है कि यू हैव टू ड्रॉ अ शॉर्टकट पाथ। ओके, बाकी एज इट इज यू हैव टू राइट द मैथमेटिकल रिप्रेजेंटेशन एंड देन यू हैव टू सॉल्व ग्राफिकली। एंड वन मोर थिंग, इन ईच एंड एवरी केस यू हैव टू सॉल्व ऑल द प्रॉब्लम्स ग्राफिकली ओनली। ओके, तो इसीलिए तो पहले मैथमेटिकल रिप्रेजेंटेशन जानना जरूरी है, तो उसके बाद ही ग्राफिकली सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। फ्रॉम द ग्राफ ओनली वी कैन डिटरमाइन द मैक्सिमम एंड मिनिमम वैल्यू ओनली। ओके, सो दिस इज ऑल अबाउट द डिफरेंट टाइप्स ऑफ लीनियर प्रोग्रामिंग प्रॉब्लम्स। नाउ आई विल एक्सप्लेन ईच एंड एवरी प्रॉब्लम्स विथ द न्यूमेरिकल्स। ओके, सो लेट अस डिस्कस सम न्यूमेरिकल्स बेस्ड ऑन those different types of linear programming problems. So the first question, you have to read the question properly. See, I'm telling again and again, why? Because you have to understand what kind of problem is given, whether it is a dieting problem or manufacturing problem or transportation problems, right? So the first question is, a dietitian wishes to mix two types of foods F1 and F2. ठीक है, दो टाइप का फूड है यहाँ पे F1 एंड F2। ए डाइटिशियन विशेस टू मिक्स दोज टू टाइप्स ऑफ फूड्स F1 एंड F2 इन सच ए वे दैट द विटामिन कंटेंट्स ऑफ द मिक्सचर कंटेन्स एटलीस्ट 6 यूनिट्स ऑफ विटामिन ए एंड 8 यूनिट्स ऑफ विटामिन बी। सो जब मिक्स्ड करना है दो फूड F1 एंड F2 को, वो ध्यान में रखना है कि द विटामिन कंटेंट ऑफ दैट मिक्सचर, मिक्सचर मीन्स F1 भी होगा F2 भी होगा उसमें, द विटामिन कंटेंट ऑफ द मिक्सचर कंटेन्स मिनिमम, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ एटलीस्ट, एटलीस्ट मीन्स मिनिमम, एटमोस्ट मीन्स मैक्सिमम। सो द मिक्सचर कंटेन्स मिनिमम 6 यूनिट्स ऑफ विटामिन ए एंड 8 यूनिट्स ऑफ विटामिन बी, मिनिमम 8 यूनिट्स ऑफ विटामिन बी। ओके, सो व्हेन यू mix those two types of foods F1 and F2, those mixture must contains minimum 6 units of vitamin A and minimum 8 units of vitamin B. Food F1 contains 2 units per kilogram of vitamin A. Question बहुत लंबा होता है actually, question को ठीक से पढ़ना है, चाहिए तो break करके पढ़ना है, ठीक है। So food F1 contains 2 units of vitamin A and 3 units of vitamin B, whereas food F2, I think it is missing, मैं यहाँ पे एक star mark देके लिख देता हूँ, food F2 contains 3 units per kilogram of 3 units per kilogram of vitamin A and 2 units per kilogram of vitamin B. 2 units per kilogram of vitamin B. ठीक है, यहां पे वो लाइन मिसिंग है तो मैं यहां पे नीचे लिख दिया, क्योंकि जब मिक्स करना है F1 एंड F2, वो मिक्सचर में होना चाहिए मिनिमम 6 यूनिट्स ऑफ विटामिन ए एंड 8 यूनिट्स ऑफ विटामिन। इसका मतलब है क्या, फूड F1 और फूड F2 इंडिविजुअली कंटेन्स दोज विटामिन्स, राइट? सो दोज इंडिविजुअल पार्ट इज ऑल्सो गिवन फ्रॉम हेयर, रीड द क्वेश्चन फ्रॉम हेयर, दोज इंडिविजुअल पार्ट दैट इज फूड F1 कंटेन्स 2 यूनिट्स पर किलोग्राम ऑफ विटामिन ए
add 3 units per kilogram of vitamin B, whereas food F2 contains 3 units per kilogram of vitamin A and 2 units per kilogram of vitamin B. These are the individual part, okay? But these minimum 6 amounts of vitamin A and 8 amounts of vitamin B is a mixture. That mixture contains this much of vitamin A and this much of vitamin B, okay? Apart from those vitamins, one more part is given, that is, while food F1 costs rupees 50 per kilogram, whereas food F2 costs rupees 75 per kilogram. What does it mean? These are also the individual cost of F1 and F2, okay? Food F1 costs rupees 50 per kg, whereas food F2 costs rupees 75 per kg. Okay, so यहाँ तक question पढ़ के ऐसा लगा कि ये dietitian diet problems होगा, yes? Because in that two types of foods are there, and you have to mix those two types of foods in such a way that the mixture contains minimum 6 units of vitamin A and 8 units of vitamin B. तो मतलब ये क्या हो रहा है? जो जो प्रॉपर न्यूट्रिएंट्स चाहिए एक डाइट फूड के लिए वो सब हम लोग ऐड कर रहे हैं. तो अभी तो डाइट प्रॉब्लम्स का डेफिनेशन बताया था, ओके? सो डाइट प्रॉब्लम में क्या होता है, यू हैव टू ऐड दोज प्रॉपर न्यूट्रिएंट्स इन सच अ वे दैट टू वी कैन मिनिमाइज द कॉस्ट, यस? तो मतलब यहां पे भी मिनिमम 6 यूनिट्स ऑफ विटामिन ए और मिनिमम 8 यूनिट्स ऑफ विटामिन बी होना चाहिए वो मिक्सचर में. दैट मींस व्हाट? दीज आर द प्रॉपर न्यूट्रिएंट्स, यस, वी आर इंक्लूडिंग इन दैट मिक्सचर. ओके, सो व्हाट यू हैव टू फाइंड आउट, फाइंड द मिनिमम कॉस्ट. यस, ऑफ कोर्स फ्रॉम डाइट प्रॉब्लम ऑलवेज वी कैन डिटरमाइन द मिनिमम वैल्यू ओनली, नॉट मैक्सिमम, यस और नॉट? सो हियर आल्सो यू कैन चेक, यू हैव टू डिटरमाइन ओनली द मिनिमम कॉस्ट of the mixture using LPP. What does it mean? LPP means linear programming problems. Okay, so by using linear programming problems, you have to determine the minimum cost of the mixture. Question theek se padhna hai. To question mein kya kya diya hua hai? Data kya kya hai yahan pe? Two kinds of foods are given, F1 and F2. Yes, ye ho gaya first part. Second thing, you have to mix those foods in such a way that the mixture contains minimum 6 units of vitamin A and minimum 8 units of vitamin B. ये भी दिया हुआ है क्वेश्चन में. तो ये तो मिक्सचर में विटामिन का बात दिया, लेकिन इंडिविजुअली विटामिन क्या क्या है? These things are also given. Food F1 contains 2 units per kilogram of vitamin A and 3 units per kilogram of vitamin B. Whereas food F2 contains 3 units per kilogram of vitamin A and 2 units per kilogram of vitamin B. ठीक है, ये actually line यहाँ पे होना चाहिए था, missing है, तो ये नीचे लिख दिया मैं. So the individual parts, that means the individual nutrients are also given. Apart from those individual nutrients, one more thing is given, that is their individual cost. Yes, food F1 costs rupees 50 per kg, whereas food F2 costs rupees 75 per kg. These are their individual costs. But we don't know after mixture what will be the amount. That means what will be the cost. That one you are asked to find out. Find the minimum cost of the mixture. मतलब दो foods को mixed करने के बाद जो cost होगा, जो price होगा, वो minimum price find out करना है by using LPP. That is linear programming problems. ठीक है? So क्वेश्चन को कैसे शुरू करना है? देखो, जब डाइट प्रॉब्लम हो या ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम हो या मैन्युफैक्चरिंग प्रॉब्लम हो, यू हैव टू फर्स्ट राइट द मैथमेटिकल रिप्रेजेंटेशन ऑफ एलपीपी, राइट? एंड फॉर दिस व्हाट यू शुड नो द ऑब्जेक्टिव फंक्शन. नाउ व्हाट इज द मीनिंग ऑफ ऑब्जेक्टिव फंक्शन? ऑब्जेक्टिव फंक्शन इज नथिंग बट ए लीनियर फंक्शन. यस और नॉट? इन द लास्ट क्लास आई हैव डिस्कस ऑल दिस थिंग्स. सो ऑब्जेक्टिव फंक्शन इज ए लीनियर फंक्शन in two or more variables. So here variables are not given, only the values are given, vitamin contains and the cost. Yes, variables are not given, so you have to assume those variables. Without variables,
how can we write objective functions or subject to the conditions? Without variable, we cannot write all these things, okay? So, क्या वेरिएबल लेना है, कैसे लेना है, हाउ टू राइट द स्टेटमेंट, दीज थिंग्स आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. ठीक है, यहां पे फूड F1 और F2 को मिक्स किया गया है क्वेश्चन में, बट वी डोंट नो हाउ मच अमाउंट ऑफ फूड F1 एंड हाउ मच अमाउंट ऑफ फूड F2 वी हैव टू मिक्स. ये नहीं दिया गया, फूड F1 कितना मिक्स करना है, फूड F2 कितना मिक्स करना है, ये नहीं दिया गया. सिर्फ दिया गया कि F1 और F2 को मिक्स किया गया है और वो मिक्सचर में मिनिमम 6 यूनिट्स विटामिन ए रहेगा और 8 यूनिट्स विटामिन बी होना चाहिए. ठीक है, 6 यूनिट्स विटामिन ए वो मिक्सचर में होना चाहिए और 8 यूनिट्स विटामिन बी मिक्सचर में होना चाहिए. लेकिन कितना कितना एड किया गया है F1 और F2 ये तो नहीं दिया हुआ है. सो यू हैव टू एज्यूम दिस थिंग्स. ओके, तो यहाँ पे मैं सोल्यूशन शुरू कर रहा हूँ, थोड़ा सा टाइम लेके देख के ठीक से करना है. दीज आर लॉन्ग क्वेश्चन और एक ही क्वेश्चन आता है, लॉन्ग क्वेश्चन. ओके, सो क्या लिखना पड़ेगा, लेट एक्स किलोग्राम ऑफ फूड एफ वन एंड वाई किलोग्राम ऑफ फूड एफ टू आर मिक्स्ड. यू हैव टू मिक्स दोज टू फूड्स, but here it is not mentioned that how much amount of F1 or how much amount of food F2 you have to mix. So let us consider that x kilogram of food F1 and y kilogram of food F2 we have to mix. Okay, are mixed. तो ये हो गया, चलो variable के बाद हो गया. Okay, अभी जो ये data दिया हुआ है यहां से मैथमेटिकली कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं एलपीपी, द शॉर्टकट वे वी कैन रिप्रेजेंट द मैथमेटिकल रिप्रेजेंटेशन ऑफ एन एलपीपी फ्रॉम ए वर्ड प्रॉब्लम इज मेक ए टेबल. एक टेबल बनाने से सब कुछ क्लियर हो जाता है, टाइम भी बच जाता है और इक्वेशंस भी रॉन्ग होने का चांस नहीं है. कैसे बनाना है मैं अभी वो दिखा रहा हूं. एक टेबल बनाओ, सो क्या क्या आइटम ऐड किया गया, टू काइंड्स ऑफ फूड्स, यस मेंशन दोज टू फूड्स, नेम इज एफ वन एंड एफ टू रेस्पेक्टिवली, यस. ये फूड जब मिक्स किया गया कितना अमाउंट, अमाउंट अभी तो एज्यूम किया एक्स किलोग्राम ऑफ फूड एफ वन एंड वाई किलोग्राम ऑफ फूड एफ टू मिक्स किया गया जो क्वेश्चन में नहीं दिया था. मिक्स करने के बाद विटामिन कंटेंट्स जो है वो कितना कितना है, इंडिविजुअली इंडिविजुअल डाटा चेक करना है. इंडिविजुअली कितना कितना दिया गया है, फूड एफ वन कंटेंट्स टू यूनिट्स पर किलोग्राम ऑफ विटामिन ए, सो राइट डाउन हियर टू यूनिट्स पर किलोग्राम ऑफ विटामिन ए एंड थ्री यूनिट्स पर किलोग्राम ऑफ विटामिन बी, यस. तो फूड एफ वन का काम हो गया, काम मतलब आधा काम हुआ क्योंकि विटामिन के बाद इसका कॉस्ट भी दिया गया है, कॉस्ट रुपीस 50 पर केजी. ओके, सिमिलरली अभी एफ टू का भी डाटा फिलअप करना है. ये बॉक्स एफ टू में कितना था, एफ टू कंटेंट्स 3 यूनिट्स पर किलोग्राम ऑफ विटामिन ए एंड 2 यूनिट्स पर किलोग्राम ऑफ विटामिन बी, कॉस्ट कितना है रुपीस 75 पर केजी, यस. सो दिस थिंग्स आर गिवन इन द क्वेश्चन, राइट. Yes, ऐसे में क्यों लिखा, बिकॉज कोई भी वैल्यू अगर मिस हो गया तो इक्वेशन बनाने में प्रॉब्लम होगा. ओके, तो अभी सब कुछ डाटा में यहाँ पे एंट्री कर दिया. नाउ अभी तुम लोग पूछ सकते हो व्हाई नॉट 6 यूनिट्स 8 यूनिट्स, ये सब कहा गया. ये दो वैल्यूज जो है अभी इन इक्वेशन दैट इज मैथमेटिकल फॉर्म बनाने के टाइम में मैं लिखूंगा. नाउ द मैथमेटिकल रिप्रेजेंटेशन दैट इज द ऑब्जेक्टिव फंक्शन, द फर्स्ट थिंग ऑफ मैथमेटिकल रिप्रेजेंटेशन ऑफ एन एलपीपी इज द ऑब्जेक्टिव फंक्शन. राइट डाउन द ऑब्जेक्टिव फंक्शन, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ दिस ऑब्जेक्टिव फंक्शन, इट इज अ लीनियर फंक्शन, इट इज अ लीनियर फंक्शन इन टू और मोर वेरिएबल्स, फ्रॉम हेयर वी कैन डिटरमाइन आइदर मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू. सो हेयर क्लियरली इट इज मेंशन दैट यू हैव टू फाइंड द मिनिमम वैल्यू. सो आवर ऑब्जेक्टिव फंक्शन इज, क्या फाइंड आउट करना है एक्चुअली, मिनिमम वैल्यू तो ठीक है, मिनिमम कॉस्ट ऑफ द मिक्सचर, कॉस्ट के बारे में बोला गया है,
So we know objective function is denoted by z. So z is equal to cost के बारे में बोला गया है. You have to determine the minimum cost. तो cost का कूलम चेक करना है. Cost rupees 50 per kg for what? F1. So 50x because पर केजी बोला, सो पर केजी तो एक्स किलोग्राम कंसीडर किया गया है यहाँ पे, प्लस 75 वाई. दिस इज अवर ऑब्जेक्टिव फंक्शन. इन दिस वे यू हैव टू राइट द मैथमेटिकल फॉर्म ऑफ एन एलपीपी. ओके, सो इसीलिए क्वेश्चन को ठीक से पढ़ना है. सिंस यू आर आस्क्ड टू फाइंड द मिनिमम कॉस्ट, कॉस्ट बोल दिया तो कॉस्ट का कुलम देखना है 50x. बिकॉज रूपीज 50 पर केजी, सो पर केजी में एक्स किलोग्राम कंसिडर किया गया और फूड एफ टू के लिए वाई किलोग्राम कंसिडर किया गया, इसीलिए 75 वाई. सो दिस इज अवर ऑब्जेक्टिव फंक्शन एंड यू हैव टू मिनिमाइज ओनली बिकॉज मिनिमम वैल्यू फाइंड आउट करना है. ओके, सो अपार्ट फ्रॉम सब्जेक्ट ऑब्जेक्टिव फंक्शन, नाउ यू हैव टू डिटरमाइन द सब्जेक्ट टू द कंडीशन, और यू कैन से कंस्ट्रेंट्स. सब्जेक्ट टू द कंडीशन आर नथिंग बट द लीनियर इनइक्वेशन, राइट. अभी ये जो 6 और 8 है इसका वैल्यू यूज होगा. हाउ? सब्जेक्ट टू द कंडीशन. देखो जो मिक्सचर में मिक्स किया गया है, जो मिक्स वो मिक्सचर में कितना होना चाहिए विटामिन ए? 6, मिनिमम 6 यूनिट्स ऑफ विटामिन ए होना चाहिए. मिनिमम 6 यूनिट्स, तो मतलब विटामिन ए का कुलम देखना है अभी, नॉट विटामिन बी. सो विटामिन ए मिक्सचर मतलब क्या? F1 और F2 को ऐड किया गया, सब्ट्रैक्ट तो नहीं किया गया. सो यहाँ पे भी डोंट गेट कंफ्यूज व्हाई आई एम गिविंग यर प्लस एंड, बिकॉज वी आर एडिंग. यू हैव टू फाइंड द मिनिमम कॉस्ट ऑफ द मिक्सचर. मिक्सचर क्या होता है उसको? मतलब जब ऐड किया जाता है दो क्वांटिटीज को, राइट. सो इफ वी एड दिस टू फूड्स देन द मिक्सचर कंटेन्स मिनिमम 6 यूनिट्स ऑफ विटामिन ए. तो विटामिन ए मतलब 2x प्लस 3y. नाउ व्हाट विल बी द इनइक्वालिटी साइन हियर? मिनिमम 6 यूनिट्स ऑफ विटामिन ए, इसका मतलब है ग्रेटर देन और इक्वल टू 6. यस, मिनिमम 6 यूनिट्स ऑफ विटामिन ए होना चाहिए. सिमिलरली नाउ व्हाट अबाउट विटामिन बी? 3x. नाउ यू कैन चेक द विटामिन बी पार्ट, नॉट विटामिन ए. 3x प्लस 2xy. मिनिमम 8 यूनिट्स ऑफ विटामिन बी होना चाहिए, सो ग्रेटर देन और इक्वल टू 8. ओके, अपार्ट फ्रॉम नाउ सी कॉस्ट का काम भी हो गया जो ऑब्जेक्टिव फंक्शन में चला गया, विटामिन ए का पार्ट भी हो गया जो इनइक्वेशन में चला गया, विटामिन बी का पार्ट भी हो गया जो इनइक्वेशन में चला गया. सो 6 यूनिट्स 8 यूनिट्स भी यूज किया गया यहाँ पे, तो और कुछ वैल्यूज ही बचा नहीं है. तो मतलब क्वेश्चन अभी पूरा क्लियर हो गया. आफ्टर दिस डोंट फॉरगेट टू राइट दिस टू कंडीशन, दैट इज एक्स एंड वाई ग्रेटर देन और इक्वल टू 0. यस्टरडे ऑल्सो आई हैव एक्सप्लेन वाई वी नीड टू राइट, बिकॉज दिस एक्स कॉमा वाई ग्रेटर देन इक्वल टू 0 इंडिकेट्स दैट एक्स एंड वाई आर ऑलवेज पॉजिटिव क्वांटिटी, और यू कैन से नॉन निगेटिव वैल्यूज, राइट. सो डोंट फॉरगेट टू राइट दिस कंडीशन. दिस कंडीशन विल नॉट बी गिवन इन द क्वेश्चन, but you have to write. Okay, so this is our mathematical form of the given question and this is the given data. These are the given data and ye jo assume kiya gaya variable. So this part is very very important. If you know how to write the objective function and subject to the conditions from a question, बाकी काम तो आसान है. बाकी तो जो क्लास 11 का कॉन्सेप्ट है वही, और जो मैं लास्ट क्लास में डिस्कस किया था वही है, ठीक है. So after getting the mathematical representation of the given question, now our next task is to draw the graph, and from that graph you have to find the minimum value, right? So question में rub कर दिया क्योंकि space नहीं है, तो अभी यहाँ पे मैं graph वो draw करूँगा. Graph draw करने के लिए पहले देखना पड़ेगा कि how many subject to the conditions, that means how many inequations are there. Mainly there are 2 inequations. So you know how to solve graphically. So write down the first inequation as 2x plus 3y is equal to 6. From this equation, find the at least 2 coordinates so that we can plot in the graph. So xy, put x equal to 0. If I put x equal to 0, y is 2. Then put y equal to 0, x will be 3. Similarly, from the second equation, that is 3x
प्लस ट्वाइस वाई इज इक्वल टू एट, यहां से भी दो पॉइंट ढूंढना है. Here also you put x equal to 0. If I put x equal to 0, y is 4, then put y equal to 0, x will be, I think, 8 by 3. Okay? So now we know the two points, that is 0, 2 and 3, 0. Similarly, second equation se mila kya 0, 4 and 8 by 3, 0. ठीक है? अभी इसको graphically solve करना है. बाकी जो पार्ट है वो क्लास 11 का कॉन्सेप्ट है, सो ज्यादा टफ नहीं होगा. मेन पार्ट यहां तक है. ओके, फॉर काउंसिल स्टूडेंट यू विल हैव 6 मार्क्स एंड फॉर सीबीएसई ये क्वेश्चन में 5 मार्क्स रहेगा और एक शॉर्ट क्वेश्चन रहता है, मतलब अल्टीमेटली जाके 6 मार्क्स ही होता है सीबीएसई में भी. ओके, सो फ्रॉम द फर्स्ट इक्वेशन क्या क्या मिला, 0,2 एंड 3,0. सो 0,2 से दिस इज 0,2 एंड 3,0 0,2 3,0. नाउ ड्रॉ दिस टू ज्वाइन दिस टू पॉइंट्स. आफ्टर ज्वाइनिंग द टू पॉइंट्स मेंशन द इन इक्वेशन दैट इज ट्वाइस एक्स प्लस थ्री वाई, ट्वाइस एक्स प्लस थ्री वाई ग्रेटर देन और इक्वल टू 6. सिमिलरली फ्रॉम द सेकेंड वन 0,4 द फर्स्ट पॉइंट 0,4 एंड 8/3,0 8/3,0 ये थोड़ा यहां पे हो जाएगा बिकॉज इट्स 8/3 मस्ट बी लेस देन 3 ओनली. सो 8/3,0 नाउ ज्वाइन दिस टू पॉइंट्स. अगेन आफ्टर ज्वाइनिंग द टू पॉइंट्स मेंशन द इन इक्वेशन दैट इज 3x प्लस ट्वाइस वाई ग्रेटर देन और इक्वल टू 8. हो गया यहां तक. ओके, नाउ यू हैव टू फाइंड आउट द फिजिबल रीजियन दैट इज द कॉमन सोल्यूशन एरिया. So for this you have to put x and y 0,0 in the in equations. So in the first in equation if I put 0,0, so 0 greater than equal to 6, whether it is true or false, if I put here 0,0, 0 greater than or equal to 6, this is false. Now since it is false, so you have to shade away from the origin. In the second case also if I put 0,0, this is also false because 0 cannot be greater than 8. Yes? इक्वल भी नहीं होगा, ग्रेटर देन भी नहीं होगा. सो दोनों केस में ही फॉल्स हो रहा है. सो दोनों केस में ये अवे फ्रॉम द ऑरिजिन ड्रॉ करना, शेड करना है. सो दैट मींस इट इज अनबाउंडेड फिगर. दिस फिजिबल रीजन इज अनबाउंडेड. यस, इट इज नॉट क्लोज्ड. एक्चुअली इट इज नॉट क्लोज्ड. ओके, सो ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं. वेदर इट इज बाउंडेड और अनबाउंडेड इट डजंट मैटर. बट फ्रॉम दिस कॉमन सोल्यूशन एरिया you can find the corner points, and you have to find the corner points because without corner points how can we find the minimum value from the objective function. So first you check the feasible region. Feasible region, of course it is unbounded feasible region, lekin theek se dhoondna padega feasible region kaun sa hai. The feasible region part is this part only, the outside part. This is the feasible region. Okay, that means the common solution region, whether it is bounded or unbounded it doesn't matter. So now check how many corner points are there. There are 3 corner points, 1, 2 and 3, right? So this one we know 0,4, this one also we know 3,0, this is 3,0. But what about this point? We don't know this point, but this point is the point of intersection between these two lines or not. Yes. Now, since this point is the point of intersection between these two lines, that means to get their point of intersection, you have to solve these two equations. So, solve. You know how to solve linear equations in two variables. So, इसको just solve करना है. तो normally solve करने से क्या मिलेगा? Equation 1 के साथ अगर 3 multiply कर दूँ तो ये हो जाएगा 6x plus 9y. This is equal to 18. और equation 2 के साथ अगर 2 मल्टीप्लाई करूं तो ये क्या हो जाएगा 6x प्लस 4y इज इक्वल टू 16. नाउ सब्ट्रैक्ट इट, 6x विल बी कैंसिल, 9 माइनस 4 इज 5y, दिस इज इक्वल टू 2.
So y is equal to 2/5. So y is 2/5. चलो y कोऑर्डिनेट मिल गया 2/5. नाउ पुट द वैल्यू ऑफ y आइदर इन द फर्स्ट इन इक्वेशन और इन द सेकेंड इक्वेशन. वी आर सॉल्विंग द इक्वेशन नॉट इन इक्वेशन, राइट? सो यू आर सॉल्विंग दिस टू इक्वेशन ओनली. सो नाउ वी गॉट y इज इक्वल टू 2/5. पुट द वैल्यू ऑफ y आइदर इन द फर्स्ट वन और इन द सेकेंड केस. सो इफ आई पुट द वैल्यू ऑफ y दैट इज 2/5 इन द फर्स्ट इक्वेशन, दिस विल बी 12/5. ओके, so now we know this point also, that is 12/5 comma 2/5. okay, फिर से मैं रिपीट कर रहा हूं, दिस इज 12/5 एक्चुअली 12/5. एक्स कोऑर्डिनेट इज 12/5, वाई कोऑर्डिनेट इज 2/5. दिस इज वाई कोऑर्डिनेट, ठीक है? तो अभी जो तीन कॉर्नर पॉइंट्स है, तो तीन कॉर्नर पॉइंट्स का वैल्यू मिल गया. नाउ व्हाट वी हैव टू डू, मेक ए टेबल. जो मैं लास्ट क्लास में डिस्कस किया था, एक टेबल बनाना है. टेबल बना के वहां से मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू आराम से डिटरमाइन कर सकते हैं. सो मेक ए टेबल, दिस विल बी इजी ओनली. पुट ऑल द कॉर्नर पॉइंट्स ऑफ द फिजिबल रीजन सीपी, दैट मीन्स कॉर्नर पॉइंट्स. आवर ऑब्जेक्टिव फंक्शन इज जेड इज इक्वल टू 50x प्लस 75y. सो फर्स्ट कॉर्नर पॉइंट इज 0,4. यस, 0,4. इफ आई पुट हियर 0,4, व्हाट विल बी द वैल्यू ऑफ z? व्हाट विल बी द वैल्यू ऑफ z? सो आई थिंक रुपीज 300. यस, इफ आई पुट 0,4, सो z इज 300, बिकॉज यू हैव टू डिटरमाइन द मिनिमम कॉस्ट. सो लेट अस चेक वन बाय वन. इफ आई पुट 0,4, दिस इज 300. Then put 12/5, 2/5, this point of intersection. So if I put 12/5 and 2/5, check whether how much you got. So 50 × 12/5 plus 75 × 2/5. This is equal to rupees 150. And last one is 3,0. So if I put 3,0 in an objective function, so this will be also rupees 150 only, because 50 × 3, that is 150, and this will be 0. So which one is the minimum value? You have to determine the minimum cost of the mixture. F1 or F2 ko mix karne ke baad jo mixture hoga uska amount chahiye. So minimum cost of the mixture is rupees 150. Yes or not? So एक बार नहीं, दो बार मिला. सो यू हैव टू मेंशन द कॉर्नर पॉइंट्स आल्सो. सो यू हैव टू राइट द कंक्लूजन लाइक दिस, द मिनिमम कॉस्ट ऑफ द मिक्सचर इज रुपीज 150 एट 12/5, 2/5 एंड 3,0, विच इज द रिक्वायर्ड आंसर. सो इफ यू सॉल्व लाइक दिस, ऐसा सॉल्व करने से ही फुल मार्क्स मिलेगा. और डायग्राम हमेशा नीट एंड क्लीन होना चाहिए. यू हैव टू मेंशन क्लियरली द फिजिबल रीजन पार्ट. बाकी पार्ट शेड करना या ना करना इतना मतलब कंपलसरी नहीं है, बट फिजिबल रीजन क्लियरली इंडिकेट करना है. ओके, डायग्राम क्लियर होना चाहिए. सो द मिनिमम कॉस्ट ऑफ द मिक्सचर इज रुपीज 150. दो पॉइंट में मिला गया, इसलिए दो पॉइंट को ही मेंशन करना है, दैट इज 12/5, 2/5 एंड 3,0. ओके, सो दिस इज ऑल अबाउट अ डाइट प्रॉब्लम. सो इन द नेक्स्ट क्लास आई विल डिस्कस द नेक्स्ट टू टाइप्स ऑफ प्रॉब्लम्स, दैट इज ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम्स एंड मैन्युफैक्चरिंग प्रॉब्लम्स. ओके, सो थैंक यू फॉर टुडे.